الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم بزرگ دوستو عزیز ساتھیو رمضان کا ایک جمعہ اور باقی ہے اور اس سے پہلے جمعہ میں زکوٰۃ کے مسائل آپ کے سامنے بیان کیے گئے بہت سے لوگوں کو اس سے بڑا نفع ہوا امت کے اندر بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو زکوٰۃ نہیں نکالتا اور امت کے اندر ایک طبقہ ایسا ہے جو زکوٰۃ علل تک نکالتا اور امت کے اندر ایک طبقہ ایسا ہے جس کو زکوٰۃ کے مسائل نہیں معلوم ہونے کی وجہ سے نہیں نکالتا ان کو معلوم نہیں ہے زکوٰۃ کے مسائل اس وجہ سے زکوٰۃ کے مسائل آپ کے سامنے بیان کیے گئے تھے تاکہ ابھی بہت سے ایسے مسائل ہیں زکوٰۃ کے جس سے ہر مسلمان کو واقف ہونا بہت ضروری ہے لوگ پوچھتے رہتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ امت کے اندر بے دینی کی وجہ سے زکوٰۃ کتنی رکی ہوئی ہے اسی وجہ سے حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نور اللہ مرقدہ نے ایک جگہ پر لکھا ہے کہ اگر امت یعنی مسلمان زکوٰۃ حساب کر کے صحیح صحیح نکال دیں تو پھر کوئی بھی غریب نہیں رہے اللہ کا ایک نظام ہے دنیا کے چلانے کا اللہ کا نظام یہ ہے کہ اللہ اتنے ہی غریب رکھتے ہیں جتنے مالدار ہوتے ہیں یہ نظام ہے اللہ کا اللہ تعالیٰ کا یہ نظام ہے اس لیے کہ وہ خالق ہے نا وہ خالق ہیں وہ ہر ایک کو روزی پہنچانا ان کے ذمے ہے اس وجہ سے خالق نے کیا کیا اتنے مالدار رکھے جتنے غریب ہیں اگر مکمل ان کی زکوٰۃ اگر غریبوں میں آ جائے تو کوئی غریب نہ رہے اور معیشت کو مستحکم کرنے کا کسی مذہب میں اتنا جامع نظام نہیں ہے جتنا جامع نظام اسلام کے اندر غرض یہ کہ عنوان بدل جائے گا مجھے دوسری بات کرنی ہے مجھے تو اس وقت یہ کرنی ہے کہ اللہ پاک نے کیونکہ اعتکاف بھی آج سے بیٹھنا ہے بہت سے لوگوں کو اور شب قدر کا مسئلہ بھی درپیش ہے کہ امت کے اندر شب قدر کے سلسلے میں کتنی لاپرواہی ہے اور ہمارا امت کا ایک بڑا طبقہ مسجد سے دور رمضان میں بھی ہے ایک طبقہ ایسا ہے جو روزے ہی نہیں رکھا اور ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو تراویح نہیں پڑھ رہا اور ایک طبقہ ایسا ہے جو فرض نماز بھی نہیں پڑھ رہا اور ایک طبقہ ایسا ہے جو علل اعلان روزے میں کھا رہا ہے اور پی رہا سگریٹ پی رہا اور چائے پی رہا اور ہوٹل پہ بیٹھ کے پی رہا ہے اور بازو بیٹھنے والے مسلمان کو اتنا غصہ بھی نہیں آتا کہ پیشانی پہ بل آ جائے اتنا ایمان زیرو پہ بولنا تو بہت دور کی بات ہے ہمت ہی نہیں ہے یہ تو کہہ سکتے نہیں کیا کر رہا ہے رمضان نہیں ہے ناخود ہی کر رہا ہے اٹھا کے اس کو بھیجا دیتے پکڑ کہ لوگوں کے سامنے روزہ روزے دار ہیں ان کے سامنے کھا رہا ہے سگریٹ پی رہا ہے لیکن کسی کی ہمت نہیں ہے کہنے کیوں ایمان نہیں ہے ایمان کا وہ درجہ نہیں ہے کہ آدمی کچھ کہہ بھی سکے اور یہ اللہ پاک خالق ہیں اور اللہ پاک جیسے بدن کی ضروریات کے خالق ہیں اللہ پاک ایسے ہی روح کی ضروریات کے خالق ہیں بات تھوڑی سی لمبی چوڑی ہے مگر سمجھ لیجیے بات زندگی کے ہر شعبے میں کام آئے گی یہ بات یہ اپنی بات نہیں بزرگوں کی باتیں ہیں سو اللہ نے جسم کو بنایا تو جسم کی ضروریات بھی بنائیں
और सारी जरूरियात को अल्लाह पाक ने एक जमीन का जो गोदाम है उसके अंदर रख दिया। एक ऊपर गोदाम होता है इंसानों का, एक खालिक का गोदाम है। खालिक का जो गोदाम है वो जमीन के नीचे है। सोना है, चांदी है, मादनियात है और लोहा है, और किसके अंदर खेती है, बाड़ी है, आलू है, चावल है, फल है, फ्रूट है, पूरे गोदाम भरा हुआ है। लोगों को इस गोदाम से लेने का तरीका नहीं मालूम। इस गोदाम से लेने का तरीका खालिक से रब पैदा करने पर मिलता है। ये गोदाम से लेने का तरीका खालिक से। अगर आपके पास एक दुकान है और दुकान बहुत बड़ी दुकान है, तो अगर नौकर सेठ से कहने लगे या सेठ के घर वाले ये कहने लगे कि खाने पीने का क्या होगा, खाने पीने का क्या होगा, तो नौकर को सेठ क्या कहेगा, या घर के बीवी बच्चे से सेठ क्या कहेगा, मालिक के मकान क्या कहेगा, या शोहर क्या कहेगा। अरे गोदाम में बहुत है, गोदाम पे यकीन बहुत है, बेफिक्री है, कोई फिक्र की बात नहीं। ऐसी खालिक का गोदाम नीचे है, बंदों को कहीं की फिक्र है, खालिक के गोदाम में बहुत रखा हुआ है। वाटर वर्कर्स भी नीचे है, अल्लाह का निजाम गैबी के तहत पूरा वाटर नीचे है। तो अल्लाह पाक का निजाम यह है कि बदन की जितनी जरूरियात है अल्लाह पाक ने जमीन के अंदर रखी गोदाम में। और अजीब गरीब बात यह है कि छत बनाया तो छत में रोशनी बनाई, कि इंसान को बल्ब की जरूरत है, रोशनी की जरूरत है। एक सूरज का बल्ब रख दिया, एक चांद का बल्ब रख दिया, और बहुत ज्यादा कुमकुमों की जरूरत थी ना, इंसान कुमकुमों को भी पसंद करता है, छोटी छोटी लाइट को, तो इस सितारों को पैदा कर दिया, लो तब और पूरे सितारे। और उस सितारों का निजाम ऐसा बनाया कि इंसान की हड्डियों में जितना मांस है ना, ये वो सितारों से बनता है। ये हड्डियों का गूदा, ये हड्डियों का रोगन, ये सितारों की रोशनी से बनता है जिस्म के अंदर। अल्लाह पाक का निजाम गैबी है। और अल्लाह पाक का निजाम ये है कि फलों के अंदर जो रस आता है बाज पर, वो सितारों से आता है। इस वजह सितारे भी जरूरी हैं, चांद भी जरूरी है, सूरज भी जरूरी है। आम पकता है तो सूरज की हरारत से पकता है, सूरज इतना जरूरी है। जितनी गर्मी होगी उतना आम मीठा होगा, जितनी गर्मी होगी उतना अंगूर मीठा होगा, क्योंकि सूरज जरूरी है। अल्लाह पाक का एक निजाम है। निजाम समझाओ तो निजाम में बात खत्म हो जाएगी, मुझे तो बहुत अहम बात करनी आगे। तो और भी कि अल्लाह बदन के खालिक हैं, तो इस तरीके से जरूरियात भी अल्लाह ने पूरी पैदा की। मुख्तसरन ये है कि जैसे अल्लाह बदन के खालिक हैं, ऐसे अल्लाह रूह के भी खालिक हैं। तो देखो, बदन को ये खाने की जरूरत है, पानी की जरूरत है, हवा की जरूरत है, विटामिन की जरूरत है, जिसम में जितने विटामिन हैं उनकी जरूरत है। तो अल्लाह ने पूरी गिजाओं में फैला दी, फलों में फैला दी। तो खाओ तुम्हारी जिसम को ये विटामिन सी, बी, सी इसकी जरूरत है, इसमें यह है, पालक में यह है, आलू में यह है, गोश्त में यह है, सारी विटामिन फैला दो। देखो अल्लाह ने फैलाई नहीं है, इस वजह से वो विटामिन खाता है तो आदमी, इस वजह से विटामिन की कमी है तो डॉक्टर लिखता है विटामिन की गोली लिखता है, और कहता है कि देखो ये कमी है, ई की कमी है तो इतनी गोली है, बी की कमी है तो ये है, सी की कमी है तो ये है, देखो इस गजा को ज्यादा इस्तेमाल करो, ऐसा कहता है डॉक्टर, क्योंकि विटामिन की जरूरत है। अल्लाह खालिक है, तो अल्लाह जैसे बदन के खालिक हैं, अल्लाह ऐसी रूह के खालिक हैं। रूह की गिदा क्या है? रूह की गिदा है अल्लाह का इल्म, अल्लाह की वही, अल्लाह का कुरान, अल्लाह का जिक्र, अल्लाह की याद, अल्लाह की इबादत, ये रूह की गिदा है। जिक्र का करना, तिलावत का करना, अल्लाह को याद करना, कुरान का पढ़ना, नमाजों का पढ़ना, दुरूद शरीफ का पढ़ना, और देखो यह है रूह की गिदा। तो इस वजह से अल्लाह पाक ने इस रूह की गिजा का इंतजाम ऐसा किया कि हजरत अंबिया को भेजा रूह की गिजा के लिए। अल्लाह का ये निजाम है, और इस रूह की गिजा की शक्लों को सिवाय नबियों को कोई नहीं खोल सकता। ये रूह की गिजाओं को सिवाय नबियों के कोई नहीं खोल सकता। अब लिहाजा अल्लाह पाक खालिक है, तो अल्लाह पाक को इंतजाम भी करना है इस रूह की तरबियत के लिए। तो अल्लाह पाक ने क्या किया? अल्लाह पाक ने क्या तीन चीजें दी, एक दिया बदन और एक दिया माल और एक दिया आबरू, इज्जत जिसे कहते हैं। अल्लाह ने कहा देखो हम खालिक हैं और तुम मखलूक हो, हम माबूद हैं और तुम आब्द हो, तुम्हारा काम क्या है वो तुम अपना काम सोच लो, हमारे काम में तुम ज्यादा गौर व फिक्र मत करो, हमारा काम जो करना है वो सिस्टमेटिक है, पूरा सिस्टमेटिक काम है, उसमें कोई दखल मत दो, उसमें दखल दोगे परेशान हो जाओगे, तुम अपना काम करो।
بندے کا معاملہ یہ ہو گیا, وقت نہیں ہے ورنہ اس بات کو کھولتا میں آپ کو, بندے اس میں پریشان ہیں کہ خالق کے کام میں پریشان ہیں, اس میں دخل دے رہے, معاملہ اس وجہ سے پریشان ہے, پورے بندے پریشان ہیں. ارے اپنے کام میں لگو, وہ خالق کے کام میں لگ رہے ہیں. خالق کا کام کیا ہے معلوم؟ خالق کا کام رزق دینا, بندے کا کام نہیں ہے. بندے اس میں لگے ہوئے تو پریشان ہیں پورے بندے. خالق کا کام ہے عزت دینا. اب عزت تو کوئی بندہ نہیں دے سکتا نا, خالق کا کام ہے وہ. بندے عزت کی تلاش میں پریشان ہیں, کیا بتاؤں میں, قرآن نے ان ساری چیزوں کو کھولا ہے. تو غور دیجیے کہ بندے کا کام جو ہے بندہ اپنے کام میں لگا رہے, اور خالق کا جو کام ہے وہ سسٹمیٹک نظم ضبط کے ساتھ, اس میں کوئی کمی زیادتی کچھ نہیں, وہ تو چلتا رہے. سورج کو جب نکلنا ہے نکلتا ہے, چاند کو جب نکلنا ہے نکلتا ہے, پھل کو جب آنا ہے آتا ہے, سارا نظام بنا بنایا ہے خالق کا. اللہ کیا چاہتے ہیں آپ سے, اللہ کیا چاہ رہے ہیں؟ اللہ یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ دنیا میں عبد بن کے رہو, عبد بن کے رہو. عبد کی تفسیر سنو, عبد کی تفسیر یہ ہے کہ اللہ نے جو مال دیا اس مال کو اللہ کے لیے خرچ کرنا, اللہ نے جو آبرو دی اس آبرو کو اللہ کے لیے مٹا دینا, جو آبرو اللہ نے دی اس کو مٹا دینا, اور اللہ نے جو بدن دیا اس بدن کو اللہ کے لیے فنا کر دینا. یہ بندے کا کام, یہ بندے کا کام. اور دیکھو اسی کام کے لیے اللہ نے سارا عبادت کا نظام بنایا, ساری عبادتوں کا نظام بنایا اسی کام کے لیے. کہیں آبرو کو مٹانا ہے, کہیں بدن کو فنا کرنا ہے, کہیں مال کو لٹانا ہے. یہ اللہ کے وہ مخلوق ہے, اور یہ اللہ کی وہ چیزیں ہیں جو اللہ پاک بندے سے مطالبہ کرتے ہیں. تم یہ کام کرو, بندے سے کہا یہ کام کرو, تمہارا کام یہ. اس وجہ سے اللہ پاک نے ساری چیزیں بندوں کو دے کر یہ کہا کہ دیکھو تمہاری روح پاک صاف ستھری ہمارے پاس آنا. اللہ کے پاس دیکھو یہ روح ہے نا, یہ انسان کا جسم تو بدلتے رہے گا, یہ تو لباس ہی ہے, جیسے کپڑے ہیں نا دو دن میں تین دن میں بدلتے رہتے, ایسی یہ لباس ہے نا, یہ روح کا لباس ہے, یہ ہاتھ پاؤں یہ وہ. اس وجہ سے یہ لباس تو بدلتے رہے گا, روح اپنی جگہ پر رہیں گی, اور انسان نام روح کا ہے, روح ایک ہی رہتی, روح نہیں بدلتی, روح تو اپنی جگہ پر رہے گی. اور یہ کل جائے گی جنت میں تو یہ روح جائے گی. کپڑا کوئی سا بھی پہنا دیں گے اللہ میاں, یہ جو ہے نا یہ تو جسم گل سڑ کے سب ختم ہو جائے گا, دوسرا لباس کن پہنائیں گے قیامت میں؟ عجیب و غریب نظام ہے ان کا. تو یہ لباس تو بدلتے رہیں گا لیکن روح نہیں بدلے گی. تو اس وجہ سے اس روح کو اللہ سے ملنا اگر ہے تو یہ روح پاک صاف دنیا میں ہو گئی تو اللہ پاک کیا کریں گے, وہ قرب عطا فرمائیں گے. بغیر پاک صاف ہوئے روح اللہ سے نہیں مل سکتی, اس کا پاک ہوا بنا ضرور. یہی وجہ ہے کہ جنت ایمان کا بدلہ ہے, اور جہنمیوں کو جب جہنم, ایمان والوں کو جب جہنم میں ڈالا جائے گا تو حدیث میں آتا ہے جہنم کے ہے پروردگار یہ نکالیں گے, ان کے ایمان سے جہنم کی آگ ٹھنڈی ہو رہی, ایمان جہنم ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتا. اس وجہ سے مومن کو جہنم میں ڈالا جائے گا تکلیف کے لیے نہیں, دھلائی کے لیے. دھلائی میں تو تکلیف ہوتی, کپڑے کو رگڑے تو دھلائی میں بھی تکلیف ہوتی. تکلیف ہونا ایک الگ چیز ہے, لیکن عذاب کے لیے جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا مومن کو, دھلائی کے لیے. اب دھلائی کے اللہ پاک کے پاس سسٹم ہے, تو یہ روح جانا ہے اللہ کے پاس پاک صاف جنت میں. اگر پاک صاف دنیا میں نہیں کر لیے, غیبت سے ناپاک, چغلی سے ناپاک, حسد سے ناپاک, بغض سے ناپاک, عداوت سے ناپاک, بخل سے ناپاک, لوگوں کو ستانے سے ناپاک, نماز نہیں پڑھنے سے ناپاک, زکات نہیں نکالنے سے ناپاک, سب ناپاک ناپاک بھری ہوئی ہے, تو یہ ناپاک کو اللہ پاک کرنے کا نظام بنائے. اللہ پاک نے اس روح کو پاک کرنے کا ایک نظام بنایا, وہ نظام یہ بنایا کہ کبھی اللہ پاک نے رمضان کے روزے رکھ دیے, تو رمضان کے روزے رکھے تو قرآن میں کیا کہا, لعلکم تتقون. دیکھو یہ رمضان کے روزے تقوی کے لیے ہے, یعنی صفائی کا انتظام. اور اللہ پاک نے بعض مرتبہ کیا کیا, صدقہ دو, صدقے سے روح پاک ہوتی ہے, زکات نکالو روح پاک ہوتی ہے,
रोजा रखो रूह पाक होती है, कुरान पढ़ो रूह पाक होती है, जिक्र करो रूह पाक होती है। हदीस में फरमाया गया ना, हर चीज के साफ करने का एक आला है, हर चीज के साफ करने का एक आला है। दिल को साफ करने का आला अल्लाह का, अल्लाह की याद है, अल्लाह का जिक्र है, ला इलाहा इल्लल्लाह ये अल्लाह का जिक्र है, कुरान की तिलावत अल्लाह का जिक्र है, अल्लाह का कलाम है, इसको पढ़ोगे रूह पाक होगी। तो अल्लाह पाक ने कलब की सफाई के लिए और रूह की सफाई के लिए अल्लाह पाक ने अपने निजाम गैबी के तहत इंसानों के लिए ऐसे मौसम लेकर आए ताकि उनकी रूह पाक हो जाए। कभी रमजान आया, कभी रोजे आए, कभी जकात का निजाम आया, कभी सदके का निजाम आया, और कभी क्या आया, हज का निजाम आया, और कभी क्या आया, एतिकाफ का निजाम आया। और ये सारी चीजों का मकसद क्या है, ये रूह पाक हो जाए, और पाक हो जाए तो अल्लाह का कुर्ब मिल जाए, अल्लाह के कुर्ब के लिए है ये सारे हालात। जो ये चाहता है अल्लाह के करीब हो जाए तो उसका काम ये है कि अल्लाह के इस निजाम में शरीक हो जाए, अपने आप को पाक करने के, साफ करने के निजाम में शरीक हो जाए। क्यों? हमारा काम तो ये कहे परवरदिगार आप जैसा कहेंगे हम वैसा करेंगे, इसी नाम, इसी का नाम तो है ना अब्द। अब्द के माने ये है, उन्होंने कहा माल खर्च करो, आपका माल है आप ले लो, आपका माल आप ले लो। यही तो अल्लाह ने ज़कात में यही तो आजमाया, अल्लाह ने सदके में यही तो आजमाया, हमने दिया तुम्हारा तो नहीं है। अब लिहाजा हम मांग रहे बगैर क्यों छिड़ा दिल पे शाह कुदरे में ये ले लो। अल्लाह ने कहा नमाज पढ़ो, बिल्कुल हाजिर है, अल्लाह अकबर हाजिर है, आप जैसा कहेंगे वैसा करेंगे। इसी वजह से किसी ने कहा था, यूं कहा था, गुलाम से क्या खाएगा, जो आका खिलाएगा, क्या पहनेगा, जो आका पहनाएगा। अरे तेरी भी कोई मर्जी है नहीं, आका खिलाएगा तो खाएगा, आका पहनाएगा तो पहनेगा, आका पिलाएगा तो पहनेगा। वो कहने लगा अगर मेरी मर्जी कुछ होती तो मैं गुलाम क्यों होता, मैं खुद आका बन जाता है। मैं गुलाम का मतलब ये है कि मेरी मर्जी नहीं चलती। देखो बंदे के माने इससे आगे हैं, बंदे के माने इससे आगे, मिसालों से बात समझ में आती है ना। मौलाना रूम की मिसालें, मेरी तो नहीं है मिसालें, ये है कि बंदा इससे आगे, बंदा क्या क्या करेगा जो आप कहें, मैं कुछ नहीं करता। अगर किसी को ये बात समझ में आ जाए तो पूरा बेड़ा पार है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये बात समझ में आ गई थी, अल्लाह ने कहा इद काला लहू रब्बुहु अस्लम, इब्राहिम फरमा बरदार हमारे हो जाओ। उन्होंने कहा अला अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, मैं परम ऑर्डर, बीवी को छोड़ो छोड़ दिया, बच्चों को छोड़ो छोड़ दिया, वतन को छोड़ो छोड़ दिया, सब छोड़ दिया। क्यों? फरमा बरदार इसी का नाम है, जो वो करे वो करना, अपन कर रहे वैसा, उन्होंने एक बोल रहे अपन एक कर रहे, कहा हो अब मुसलमान ही कहा है, अपनी मुसलमान नहीं है, मोमिन तो आगे का नाम है। उन्होंने एक बोल रहे अपन एक कर रहे और अंक सेट हुई अपनी पूरी जिंदगी, असलम में नहीं है, उन्होंने एक बोल रहे अपन एक कर रहे, तो इस वजह अभी तो मुसलमान भी नहीं बने हम। और असलम तो रब्बिल आलमीन, अल्लाह आप जो कहेंगे वो करूंगा। देखो अब्द के माने यह है कि अपनी मर्जी कोई मर्जी नहीं, यह है अब्द के माने, अपनी मर्जी कोई मर्जी नहीं। बंदे को अगर ये फलसफा समझ में आ जाए कि मैं दुनिया में अब्द बन के आया हूं, बंदा बन के आया हूं, खुदा बन के नहीं आया, हाकिम बन के नहीं आया, सारे दुनिया के झगड़े खत्म। बंदे का काम क्या है? बंदे का काम यह है कि खालिक के हर हुक्म की फरमाबरदारी करना। बंदे का काम है खालिक के हर हुक्म की फरमाबरदारी करना और अपनी मर्जी को उनकी मर्जी में फना कर देना, यह है बंदे का काम। एक बुजुर्ग हैं, उनसे पूछा क्या हाल है आपका, उन्होंने कहने लगे मेरा हाल क्या पूछते हो, मेरी मर्जी से तो दोनों कायनात चल रहे हैं। अजीब बात थी, मेरा हाल क्या पूछते हो, मेरी मर्जी से तो दोनों कायनात चल रहे हैं। एक साहब कहने लगे अल्लाह तौबा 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 तौबा, कलमा पढ़ो, काय का कलमा पढ़ो। कहने लगे आपकी मर्जी से कायनात चल रही है। हाँ मेरी मर्जी से कायनात चल रही है। कहने लगे वो कैसे? कहने लगे वो ऐसे कि जो अल्लाह की मर्जी वो मेरी मर्जी, मेरी मर्जी से ही बची, मैं अपनी मर्जी को अल्लाह के मर्जी बदल दिया। उन्होंने कहा मेरी कुछ मर्जी नहीं है, जो उनकी मर्जी वो मेरी मर्जी,
इस वजह से उनकी जो मर्जी रहेंगी वो जोड़ी रहेंगी, इस वजह से मेरी मर्जी से कहीं ना चलेगी। यह है, इसका नाम है बंदा, इसका नाम है बंदा। अपनी दुनिया में कोई मर्जी नहीं है। देखो कितना ऊंचा दर्जा है बंदे का। ये अल्लाह जो भी, अल्लाह जो भी थोड़ी देते इनाम, अपनी मर्जी को अल्लाह की मर्जी में डाल दो। अल्लाह जो तेरी मर्जी वो मेरी मर्जी, मेरी कोई मर्जी नहीं। आप कहेंगे ये हाँ बिल्कुल ठीक, आप कहेंगे ये बिल्कुल ठीक। क्यों? इसलिए कि इबादत नाम अल्लाह की मर्जी पे चलने का नाम है। इबादत नाम नमाज का नहीं है, इबादत नाम रोजे का नहीं है, इबादत नाम हज का नहीं है, इबादत नाम ज़कात का नहीं है। अगर इबादत नाम नमाज का होता तो मतलब ये कि सूरज के तुलू होने के वक्त, गुरूब होने के वक्त और इस्तवा के वक्त हराम नमाज क्यों होती? नमाज हराम क्यों होती? नमाज तो जब भी नमाज है नहीं, क्यों? अल्लाह का हुक्म नहीं है इस वजह से नहीं पढ़ते। अल्लाह ने कहा नहीं पढ़ना, नहीं पढ़ना। औरत को बोले कि नापाकी की हालत में नहीं पढ़ना। अरे ऐसा कैसा सुल्तान, क्यों उनका हुक्म है नहीं पढ़ना? हुक्म का नाम इबादत है। रोजा अपनी मर्जी से हम नहीं रख सकते। अल्लाह ने कहा रमजान आया रोजा रखो, हमने कहा हम बंदे हैं आप जैसे कहेंगे वैसा करते। रमजान आया रोजा रखे, ईद के दिन बोले हराम। अब ईद के दिन खुशू खुजू के साथ खूब इखलास के साथ रोजा रखे तो सवाब होता गुनाह होता? हराम है रोजा रखना ईद के दिन, क्यों? अल्लाह की मर्जी नहीं है। अल्लाह की मर्जी का नाम बंदगी है, अल्लाह की मर्जी का नाम बंदगी है। अल्लाह की जैसे मर्जी वैसे हमारी मर्जी। अब बताओ अगर कोई बंदा इस मकाम पे पहुंच जाए अल्लाह से ये कहते अल्लाह जो तेरी मर्जी वो मेरी मर्जी, तो फिर दुनिया में झगड़ा कहेगा, दुनिया में मसले कहेंगे और अल्लाह चित्ते राजी हो जाएंगे। इस वजह से एक बुजुर्ग गुजरे हैं जो पंजाब में, जिनका नाम है साइन तवक्कुल शाह। ये अंबाला के बुजुर्ग हैं, अंबाला पंजाब में है एक इलाका, वहां है साइन तवक्कुल शाह। इंतकाल हो गया उनको, तो बहुत बड़े अल्लाह वाले थे उस इलाके में। तो उनके मुरीद थे जिनका नाम था शाह दौला, उनके मुरीद थे उनका नाम था शाह दौला। वो कहने लगे कि एक मरतब पानी आया, पानी आया। सोने लोग कहने लगे कि अगर ये दीवार टूट गई तो पूरा पानी अंदर आएगा, पूरी बस्ती गर्क हो जाएगी। तो इस सरजमीन की खासियत क्या है मालूम? इस सरजमीन की खासियत है नबियों को मानना। याद रख लीजिए बात मेरी, हिंदुस्तान की जमीन की खासियत है बुजुर्गों को मानना। इस मट्टी में बुजुर्गों की खासियत है, इस मट्टी में नबियों की खासियत है। क्यों? सबसे पहले नबी हिंदुस्तान में उतरे, अल्लाह के नबी का नूर मुबारक सबसे पहले हिंदुस्तान में उतरा। आदम के बीच में अल्लाह के नबी थे ना, आदम अली इस्लाम जमीन में आए तो अल्लाह के नबी भी पेशानी में आए, नूर मुबारक आपका। तो सबसे पहले हुजूर की नबूवत की करने आदम अली इस्लाम की पुश्त के अंदर अगर आई है तो वह हिंदुस्तान की जमीन है। इस वजह से हदीस में फरमाया जो हिंदुस्तान में जिहाद करेगा जहन्नम हराम। इस वजह से 5 लाख औलिया इस सरजमीन में आए, 5 लाख औलिया। इस हदीस को फजीलत को हासिल करने के लिए कि जहन्नम की आग हराम है जो दीन की खिदमत हिंदुस्तान में करेगा। इस वजह से अल्लाह के नबी ने फरमाया था एक मरतबा मुझे हिंदुस्तान से खुशबू आ रही है। अल्लाह अकबर, इस सरजमीन को अल्लाह ने हमें अता फरमाया। इस सरजमीन की खासियत है बुजुर्गों को मानना, याद रखो। इस सरजमीन की खासियत है नबियों की मानना। अल्लाह ने इस वजह से दावत का मरकज, इल्म का मरकज इस हिंदुस्तान को बनाया। पूरी दुनिया की दावत का मरकज अल्लाह ने इस मुल्क को कबूल किया। सारी दुनिया के लोग मानते हैं हज में जाने वाले कि इत्तेबाए सुन्नत के जज्बे के साथ, और मतलब ये कि इत्तेबाए सुन्नत के साथ जो बर्रे सगीर के लोग आते हैं दुनिया के किसी जगह से नहीं आते। हज में जितने लोग जाते हैं आमतौर पर अरब कह देते हैं हिंदी है हिंदी है हिंदी है, बर्रे सगीर के लोग कहते हैं। तो बुजुर्गों को मानना यहां की मिट्टी में है। तो सारे के सारे लोग शाह दौला के पास आए और आके कहने लगे अल्लाह पाक के आप मुकर्रब बंदे हैं, अल्लाह पाक आपकी दुआ कबूल करते हैं, आप ऐसा करो दुआ करो ये जो है ना पानी चले जाए उधर चले जाए, अल्लाह का आजाद दिख रहा उधर चले जाए। उन्होंने कहा अच्छा, उन्होंने फौड़ा उठाया, उन्होंने संबल उठाया, कहने लगा चलो। और सारी कौम गांव वाले उनके पीछे, अंबाले के सारे का सारे उनके पीछे, और शाह दौला आगे आगे। और वहां गए और जाने का सबल से खोदने लगे दीवार को, तो बोले ये क्या कर रहे हैं?
ये क्या कर रहे हैं, दीवार टूटेगी तो पानी बस्ती में आएगा, हमने तो आपको पानी को रुकवाने के लिए बुलाया था, दीवार को रुकवाने के लिए बुलाया था, पानी को अंदर आने के लिए नहीं बुलाया था। वो कहने लगे, ओ हो तुम अल्लाह से मेरी जंग कराना चाहते हो, जिधर मौला उधर शाह मौला, अल्लाह का हुक्म है बस्ती गर्क होना, शादौला का भी यही मर्जी है बस्ती गर्क होना, उनके मुकाबले में मैं नहीं जाता। ये है बंदगी, इसका नाम अल्लाह चाह रहे हैं गर्क होना, हम बोल रहे अल्लाह, अल्लाह चाह रहे हैं किसी का मरना, हम मेरे अल्लाह तेरा आपकी मर्जी है मरना, हमारी मर्जी मरना। ये सारे इश्कालात खत्म हो जाएंगे अगर ये बात समझ में आ जाएगी, अल्लाह की मर्जी अगर बंदगी, इसी का नाम, आपकी जो मर्जी हमारी वो मर्जी, इसी का नाम बंदगी है। इसी बंदगी के लिए अल्लाह ने रमजान दिया और इसी बंदगी के लिए अल्लाह ने एतिकाफ दिया है। एतिकाफ क्या है? एतिकाफ ये है धरना, ये दुनिया की जबान समझाए तो जल्दी समझ में आती हमको, इसलिए कि धरने हो चलते रहते, लेकिन ये धरने में, ये धरने में फर्क है, ये बंदगी का धरना है, ये बंदगी का धरना है, वो धरना तो बिल्कुल मफादात का धरना है, ये अपना अल्लाह की गुलामी में आने का, अल्लाह हमारा धरना ऐसा है कि हम जो है आज भी इनके शारी के साथ और अपने आप को मिटाकर अपने आप को बना करके तेरे दर पे आए हैं, जब तक हमारी झोली नहीं भरेगी हम इस दर से जाने वाले नहीं। ये है धरना, आजीदी के साथ तवाज़ो के साथ एतिकाफ में बैठ जाए आदमी और अल्लाह से कहे। अल्लाह ने कहा कि ठीक है, जब कोई एतिकाफ वाला धरना देता है तो फिर इस धरने को हम नामंजूर नहीं करते। एतिकाफ बैठ के देख लो, कोई मंजूर नामंजूर होता ही नहीं आज, जिस नियत से जिस काम के लिए एतिकाफ बैठोगे अल्लाह उसको पूरा करेगा, अल्लाह के पास नामंजूरी नहीं है एतिकाफ। यह ऐसी इबादत है अल्लाह की एतिकाफ की, ऐसा धरना है ये, इस धरने के बाद नामंजूरी नहीं है। क्यों? अल्लाह चाहते ये है कि बंदा मुझसे इतना करीब हो जाए, इतना मानुस हो जाए। रोजे में तो छुलाया था बीवी को दिन में, रोजे में छुलाया था आदमी से पीना और रोजे में छुलाया था खाना, लेकिन ये है कि रात में हलाल किया था, खाओ पियो सब हलाल, रात में किया था हलाल, लेकिन ये है कि फिर ये एतिकाफ के धरने में अल्लाह ने किया, बीवी भी दूर, बच्चे भी दूर, तुम्हारा घर भी दूर, तुम्हारे बाजार भी दूर, तुम्हारे दोस्तों भी दूर, सब दूर। हम तो बस अब अपने मौला से लव लगाने के लिए और अपने मौला से कुर्ब के लिए हम आके एक कोने में बैठ गए हैं और अल्लाह के पास धरना देके कह रहे हैं, अल्लाह आपको करना ही पड़ेगा, यह है बंदगी, करना ही पड़ेगा, नाज है हमको, नाज है ना, कोई हुकूमत थोड़ी होगी ऊपर हमारी, वो हाकिम है, हम महकूम है, वो खालिक है, हम मखलूक है। धरने का मतलब यह कि नहीं, आपको तो करना ही पड़ेगा, इसलिए कि आपके अलावा कोई दर नहीं, आपके अलावा कोई हाकिम नहीं, आपके अलावा कोई खालिक नहीं, आपके अलावा कोई मालिक नहीं, आपके अलावा कोई राजक नहीं, आपके अलावा कोई शाफी नहीं, आपके अलावा कोई कुछ नहीं दे सकता है, जो कुछ है आपके खजाने, आपके खजाने हैं, लामहदूद खजाने हैं, और अगर आप हमको दे दें तो आपका क्या जाएगा। इस धरने के लिए हम एतिकाफ में बैठते हैं और मुफ्त का सवाब, जनाजा मत पढ़ो सवाब, बीमार की इयादत मत करो सवाब, बाहर के कोई दीन के काम मत करो सवाब। क्यों? मस्जिद के गेट से बाहर बिला जरूरत शरिया और बिला जरूरत असलिया निकलना जायज नहीं है। अगर बिला जरूरत के अगर कोई निकला एतिकाफ फासिद, सिगरेट पीना है तो जाते जाते पियो, पिशाब को पीना नहीं, अगर किसी को आदत है तो, नहीं तो बोलेंगे फतवा आ गया पीजिएगा, अगर किसी को आदत है तो जाते जाते पी लो, अलग बच्चे मत पियो, जो काम करना है अपने जरूरियात में जाते आते कर लो, लेकिन अलग से काम के लिए नहीं निकलना, नहाना भी नहीं। अगर मतलब ये कि आपको अगर उसले वाजिब है तो नहा सकते हैं, वरना अगर आपको गर्मी का नहाना नहीं, सर्दी का नहाना नहीं, जुमे का नहाना नहीं, कुछ नहीं, क्यों? बस अल्लाह से लव लगाए, इतना कहां वक्त है नहाने का, इतना कहां वक्त है मखलूकात में लगने का। अरे भाई एक कोने में बैठ के अल्लाह अल्लाह करते रहो, अल्लाह चाहते हैं साल में एक मरतबा आके हमारे पास धरना दो, देखो कैसी मंजूरी मिलती है, और देखो मुफ्त का सवाब सबे कदर, मस्त पड़े खराटे ले हुए सो रहे हैं, जिब्राइल आएंगे आके कहेंगे मुसाफा तो मिला ले, अल्लाह के धरना में है और एतिकाफ में बैठा हुआ है, अल्लाह से लव लगाया हुआ है, तेरा सोना भी इबादत है, तेरा सोना भी इबादत है, तेरा जागना भी इबादत है, और कोई इबादत नहीं कर रहा मस्जिद में, खाली चुप बैठा हुआ है अल्लाह के पास, आबिद बंदों में कुछ नहीं कर रहा, थक गया बैठा हुआ है खाली, आबिद बंदों में लिखते रहो। क्यों? इसलिए कि हमारे मस्जिद में हमारे घर में है। अरे किसी मालिक के पास जाते हो
और किसी शेख के पास जाते हो रमजान में, तुम जरूरतमंद हो, तुम फर्जमंद हो और तुम्हारे पास कपड़ों की जरूरत है और तुम्हें पैसे की जरूरत है। अगर अल्लाह ने किसी को जकात का मालिक बनाया है साहिब निसाब, उसके दर पे जाके कहते हो शेख साहब एक लुंगी दे दो, शेख साहब एक साड़ी दे दो, शेख साहब जकात के और सदके के पैसे दे दो, अगर वो सफी शेख होता है तो कहता है कि ले जाओ ले जाओ ले जाओ ले जाओ। हमने कितने शेखों को ऐसा देखा है, अल्लाह उनकी जान में माल में बरकत अदा फरमाए, उनकी जबान से ये जुमला निकला किसी को मना करते हुए हमें अच्छा नहीं दिखता, हमारे पास एक रुपया होगा एक रुपया दे देंगे, लेकिन हम किसी को मना नहीं करेंगे। हमने तय कर लिया अल्लाह का एक जरूरतमंद बंदा, एक मखलूक हमारे पास आई है, ये समझ के आई है कि अल्लाह ने इसको दिया है तो लिहाजा अल्लाह ने जब इसको दिया है इस तमन्ना से आए हैं, हमारा काम मना करना नहीं है। अरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा कोई सफी हो सकता है? अल्लाह के नबी की सखावत तो इसमें ऐसी होती थी जैसे धुआंधार बारिश होती थी जो आ रहा है ले रहा है। अरे वही तो वही अल्लाह के नबी तो आम दिनों में भी ऐसे सकी थे, ऐसे सकी थे। हदीस में आता है एक मरतबा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक खातून आई और आने के बाद उन्होंने बेहतरीन किस्म का अपने हाथ से कपड़ा बुना और कहने लगे अल्लाह के नबी मेरी तमन्ना यह है कि आपकी ये चादर मैं बुन के लाई हूँ, अपने हाथ से बुन के लेकर आई हूँ घर में बैठकर, और बहुत मशक्कत के साथ बहुत मेहनत के साथ ये है कि मेरे नबी के बदन पर मेरे हाथ का सिला मेरे हाथ का कपड़ा चले जाए, बस ये तमन्ना है मेरी। अच्छा अल्लाह के नबी ने उसको सर आंखों पर रखा और उसके बाद आप घर में तशरीफ ले गए और उसका दिल रखने के लिए, अल्लाह के नबी किसी का दिल नहीं तोड़ते थे, नबी किसी का दिल नहीं तोड़ते, औलिया किसी का दिल नहीं तोड़ते। अल्लाह के नबी ने क्या किया, गए और जाने के बाद तहमन बांधी और बाहर निकल के आ गए। सहाबा का मजमा है और सहाबा का मजमा बैठा हुआ है, अल्लाह के नबी को देख रहे हैं कि अल्लाह के नबी ने उस बुढ़िया का क्या दिल रखा है। अंदर जाके आपने इजाज पहनकर आके बैठ गए। इतने में अब्दुलरहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला कोने में बैठे बैठे ताक रहे थे और खूब खूर से देख रहे थे। जब अल्लाह के नबी तशरीफ लाए और तहमन में तशरीफ लाए तो अब्दुलरहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला फरमाया अल्लाह के नबी ये चादर तो आपके ऊपर बहुत उमदा माने हो रही है लेकिन ये चादर मुझे दे दीजिए। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी ने फरमाया ठीक है, सीधा गए उजरे आयशा में और जाने के बाद दूसरी तैवर बदी और उसको लाके अब्दुलरहमान के हवाले कर दिया। अब्दुलरहमान ले लो, सहाबा के तैवर बदलने लगे। इतनी मशक्कत से इतनी मेहनत से एक औरत लेकर आई थी, अल्लाह के नबी के बदन पे कितनी अच्छी लग रही थी। अब्दुलरहमान तुमने बहुत गलत काम किया, अब्दुलरहमान तुमने बहुत गलत काम किया, अल्लाह के नबी के तुमने चादर को मांग लिया। अब्दुलरहमान कहने लगे अरे ये फलसफा तुम्हें क्या मालूम है, सहाबा का इश्क निराला था, सहाबा का इश्क निराला था। हजरत अब्दुलरहमान कहने लगे अरे मैं तो बहुत मालदार सहाबी हूँ, लाखों रुपए मेरे पास जकात के निकलते हैं, मुझे क्या जरूरत थी कपड़े की, ना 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 ना, मुझे तो ये था कि मैंने अल्लाह से नियत की थी कि अल्लाह के नबी की चादर को अपने कफन बनाऊंगा, अल्लाह के नबी की चादर को अपना कफन बनाऊंगा। और सहाबा फरमाते हैं कि हमने देखा कि अब्दुलरहमान का जब इंतकाल हुआ तो उनके घर वालों ने अल्लाह के नबी से वो चादर जो ली थी उसको कफन में लगा दिया। कहने लगे कि अल्लाह के नबी का कफन मेरे साथ रहेगा तो अजाब नहीं होगा, सीधा जन्नत में चले जाऊंगा। सहाबा का अजीब गरीब मामला था। तो मेरे भाई देखो जो अल्लाह ने दिया वो सब अल्लाह का, जो अल्लाह ने जान दी वो सब अल्लाह की। तो देखो अल्लाह की इबादत करो और देखो समय कदर को तलाश करो। लोग कहते हैं कि साहब समय कदर कैसा तलाश करना, अरे चुपके चुपके बगैर तकरीर के बगैर वास के बगैर नसीहत के बगैर प्रोग्राम के बगैर नातिया मुशायरे के बगैर किसी मसले के हंगामे के, हाँ अली खाली चुपके चुपके रात के वक्त आओ और रात के वक्त आके अगर एहतिकाब पे नहीं बैठे तो घर में तो इबादत बहुत मुश्किल है आपकी। हमारा तजुर्बा है घर में इबादत आजकल बहुत मुश्किल है। अल्लाह के घर में चुपके से आ जाओ, रात के 11 बजे आ जाओ, रात के 12 बजे आ जाओ और रात के 12 बजे 11 बजे आ जाओ। आने के बाद रात 10 रातें अगर आपकी मस्जिद में गुजर जाए, रात दिन आपका और रात अल्लाह के हवाले कर दो। और कह लो अल्लाह एक एक तो नहीं बैठ सका मैं, लेकिन यह है कि दिन मखलूक से काम किया और मेरे दादी कामों की रख लिया मैं और रात तो आपके लिए मैंने हवाले कर दी है। ये आज रात के 11 बजे आ जाओ, आने के बाद चुपके चुपके लाइटें बंद कर दो और अल्लाह के सामने रज़ो नियाज की बातें करो, जिक्र करो, तिलावत करो, सलात तस्बीह पढ़ो, नमाज पढ़ो और मस्जिद के मंदा आके चुपके चुपके पढ़ो और शहर के वक्त चले जाओ ताकि किसी को मालूम भी ना हो कि ये अल्लाह का बंदा कहाँ गया था। न बीवी को मालूम हो न बच्चों को मालूम हो, मैं अपने परवरदिगार को राजी करने जा रहा हूँ, घर का माहौल मेरा इबादत का नहीं बना, अफसोस मेरा है, वरना ये इबादत तो घर में की थी साहबा ने, ये इबादत तो घर में की थी साहबा ने। अल्लाह के नबी तो ने तो शबे कदर घर के अंदर तलाश किया था, लेकिन हमारा मामला ऐसा है घरों का माहौल हमारा इबादत का नहीं है। अल्लाह करे कि हमारे घरों का माहौल इबादत का बन जाए। ये जब बनेगा जब बीवी नेक होगी उससे पहले नहीं बनता,
इससे पहले नहीं बनता, इसलिए कि हमारी चलती नहीं। एक साहब कहने लगे जरा बीवी से पूछ के आगे जकात देता हूँ मैं, ठीक है। सारा माल बीवियों के नाम, सारा देवर बीवियों के नाम, सारे पिलान बीवियों के नाम, सारा बैंक बैलेंस बीवियों के नाम, कहाँ से निकलेगा? बीवी से पूछना पड़ेगा। एक जायदाद की तकसीम में हम गए, हमने कहा आपके हिस्से में इतना पैसा निकलता है, उलमा बैठे हुए थे, हमने कहा आपके हिस्से में इतना पैसा निकलता है, इतना पैसा आपको देना पड़ेगा। अब कपाने लगे, रोने लगे। एक दस मिनट का वक्त दो, मैं जाके बीवी से पूछ के आता हूँ। पूछो पूछ क्या, पूछ क्या आए, पूछ क्या के बोले, हमारे घर में बोल रहे नहीं देना है। अरे घर वाले बोल, अल्लाह ने बोल रहे देना है, बोले घर वाले बोलो तो नहीं देना है, बोले इतने परेशान, इतने गुलाम है। अरे अल्लाह के गुलाम बनो, अल्लाह की बंदियों के गुलाम मत बनो, अल्लाह के गुलाम बनो, बंदगी अल्लाह से करो, लो अल्लाह से लगाओ, अल्लाह से मांगो। ये मांगने का महीना है रमजान, मांगने का महीना। और देखो अपनी रचना तो मांगना ही मांगना है, तय कर लो जितना मजमा बैठा हुआ है ये तो कम से कम तय कर लो। अरे भाई हमने एक ही रात को शबे कदर माना है, 29 तक हमारे मतलब ये कि रात अल्लाह के हवाले, भाई इंशाल्लाह तो बोल लो जितना मजमा है ये पूरे बाजार का मजमा आ जाए। देखो खरीद फरोख्त तो कभी भी हो सकती है आपकी, दिन में कर लो, दिन में खरीदो फरोख्त कर लो, रात को शब्दों से भी कहो कि रात अल्लाह के हवाले करो, और तुम भी अपनी रातों को अल्लाह के हवाले करो, और दिन में जो शॉपिंग करना है कर लो, लेकिन ये रात अल्लाह के हवाले करो। अल्लाह मांगना है, ये महीना मांगने का है, लिहाजा हमारी 10 रातें मस्जिद के हवाले। देखो इंशाल्लाह अगर ये करोगे तो इंशाल्लाह फिर हमें शबे कदर मिलेगी, अल्लाह की गुलामी मिलेगी, अल्लाह की बंदी मिलेगी। अल्लाह पाक अमल की तौफीक अता फरमाए।